اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین و حضرات السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مغفرت پروگرام احکام شریعت اور نماز سے متعلقہ مسائل کے ساتھ آپ کی خدمت میں تسلسل سے شرف حاضری حاصل ہو رہا ہے. پچھلے پروگرام میں آپ کو عرض کیا تھا نماز کے مکمل فرائض ذکر کرنے کے بعد میں نے عرض کیا تھا کہ نماز کا طریقہ ایک دفعہ میں مختصراً عرض کر دوں گا تاکہ سنت کے مطابق تو نماز کا طریقہ بھی ہمیں معلوم ہو جائے. پھر بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم نے مسجدوں میں دیکھ دیکھ کر نماز سیکھی ہوتی ہے, اکثر ایسی ہوتے ہیں کہ دیکھ کے نماز سیکھی ہوتی ہے یا کسی سے سیکھی تھی باقاعدہ, تو جیسے حافظ صاحب سے قرآن پڑھتے ہوئے, تو اتنے کم عمری میں ہم بچوں کو عموماً قرآن پڑھاتے ہیں کہ اس وقت کی بہت سی باتیں جو انہوں نے سیکھی ہوتی ہیں اسے سیکھ تو وہ لیتے ہیں لیکن مکمل طور پہ سمجھ نہیں پاتے ہیں, تو ادھوری بات سمجھ میں آتی ہے, کچھ ذہن میں رہتا ہے کچھ نہیں رہتا, اور جیسے جیسے پھر عمر بڑھتی چلی جاتی ہے ویسے ویسے حافظے سے وہ بچپن کی چیزیں نکلنا شروع ہوتی ہیں. اگرچہ ہم اس کا تسلسل سے پریکٹیکل کر رہے ہوتے ہیں لیکن کچھ ہی عرصے بعد جب ذہن اور ہمارے پریکٹیکل میں ہم آہنگی باقی نہیں رہتی ہے تو پھر ذہن کے اندر سے چیز بالکل ختم ہو جاتی ہے اور جو ہم پریکٹیکل کر رہے ہوتے ہیں وہ پھر ہمارے ذہن کے اندر نقش ہو جاتا ہے. تو پہلے والی چیز نکل گئی, نئی چیز نقش ہو گئی, اور یہ نئی چیز بعض اوقات غلطی ہوتی ہے, ایک غلطی پر مشتمل کوئی عمل ہوتا ہے اور اس کی ایک تصویر ذہن میں آ جاتی ہے اور ہم یہ گمان کرتے رہتے ہیں کہ یہ وہی تصویر ہے جو ہم نے بچپن میں اپنے ذہن میں نقش کی تھی, حالانکہ اس میں فرق ہوتا ہے. میں اسی اس کو ایک اور اس طرح آپ کو بات سمجھاتا ہوں کہ جیسے تشہد بہت سارے لوگ بچپن میں پڑھ لیتے ہیں سیکھ بھی لیتے ہیں لیکن جیسے جیسے آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں تو جو اس وقت حافظے میں تشہد کے نقوش موجود تھے وہ آہستہ آہستہ مٹتے ہیں محو ہوتے ہیں, اور پھر ہم جب آگے چل کر تھوڑے بڑے ہو کر کسی غلطی میں مبتلا ہو جاتے ہیں زبر زیر پیش کی غلطی میں تو وہی چیز پھر ذہن میں نقش ہو جاتی ہے اور ہم یہ گمان کرتے رہتے ہیں کہ شاید یہ وہی چیز ہے جو ہم نے بچپن میں سیکھی تھی. جیسے اکثر آپ دیکھیں گے لوگ بولتے ہیں ہم نے التحیات پڑھی, التحیات پڑھی, التحیات پڑھی, حالانکہ غلط ہے, لفظ یہ نہیں ہے, لفظ ہے التح حیات. جب اتا کہیں تو ہا کی آواز آنی نہیں چاہیے, اتا حیات, یا پہ تشدید ہے, اب ہی اور ہا کے نیچے زیر ہے, حیات حیات. اب ہم کہتے کیا ہیں, التحیات, ہا کو ساکن کر دیتے ہیں اور یہ کی تشدید ختم کر دیتے ہیں, ہم نے التحیات پڑھی. تو یہ عموماً چونکہ میں نے الحمدللہ ایک طویل عرصے تک خصوصاً بالغان کو ہم نے پڑھایا ہے, قرآن بھی میں نے پڑھایا اور ان کی نمازیں بھی درست کروائیں, بہت سارے لوگ ہمیں ملتے رہے, میری زندگی میں کوئی ایک بھی شخص ایسا نہیں آیا جس بالغ نے مجھے نماز پوری سنائی ہو. معذرت کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ جتنے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں سب غلط نماز پڑھنے والے ہیں, معذرت ایسا نہیں کہنے کا مطلب ہے, بلکہ میں جو سمجھانا چاہ رہا ہوں میں آپ کو عرض کرتا ہوں کہ میرے سامنے آج تک کوئی ایسا شخص نہیں آیا جس نے 100% مجھے صحیح نماز سنا دی ہو, کہیں نہ کہیں غلطی, حتیٰ کہ سنا پڑھتے ہوئے سبحانک اللہم کہتے ہیں, حالانکہ سبحانک اللہم لا کو لمبا کھینچیں گے کیونکہ کھڑا زبر ہے اس میں, تھوڑا سا اس کو لمبا کرنا, سبحانک اللہم اور کلہم, لا اور لا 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 فرق ہے, سبحانک اللہم سبحانک اللہم, کلا یہ لام زبر لا بنے گا اور کلا لام کھڑا زبر لا بنے گا, یہاں کھڑا زبر ہے صرف زبر نہیں ہے, اور یہ مد یہ الف مدہ و مدہ یا مدہ کہلاتے ہیں اور ان میں غلطی لحن جلی کہلاتی ہے. لحن جلی کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ بڑی غلطی ہوتی ہے, اس میں بسا اوقات معانی کا فساد زیادہ ہو جاتا ہے, نماز تک ٹوٹ جاتی ہے. میں سبحانک اللہم کی بات نہیں کر رہا ہوں, اسے نہیں ٹوٹتی ہے, اگر ہم قرآن پڑھیں اور اس کے اندر یہ ہم لحن جلی کر بیٹھے ہیں تو بسا اوقات نماز کے فساد کا سبب بن سکتا ہے. یہ تو میں نے چند آپ کو مثالیں دی, پھر رکوع اور سجود کی تسبیحات پہ بھی آپ کو بتایا تھا, عموماً پڑھتے ہیں سبحانہ رب العظیم, سبحانہ رب العظیم, حالانکہ صحیح لفظ سبحانہ ربی یل عظیم, سبحانہ ربی یل عظیم, سبحانہ ربی یل عظیم, یہ صحیح لفظ ہے ربی یل عظیم, یہ کو لام سے ملاتے ہیں, اس طرح کی غلطیاں ہیں. پھر جو ہم نے سورتیں بچپن میں یاد کی ہوتی ہیں, جیسے قاری حضرات ہوتے ہیں اگر ہم نے کسی سے پڑھا ہو تو 30 سپارے کی آخری چھوٹی چھوٹی سورہ وہ یاد کروا دیتے ہیں تاکہ بچے نماز میں پڑھ لیں,
उस वक्त की याद शुदा को हम समझते हैं कि पूरी जिंदगी के लिए काफी है। हालांकि ऐसा नहीं है। ये हमेशा याद रखिएगा, अगर आप अपने बच्चों को कुरान पढ़वा रहे हैं, नमाज सिखा रहे हैं, सूरतें याद करवा रहे हैं, तो इसकी तजदीद किताब से देख कर कुछ अरसे तक तसलसल से करवाते रहिएगा। मिसाल के तौर पर आप बच्चे ने कुरान खत्म कर लिया, नमाज पूरी सीख ली, सूरतें याद कर ली, एक साल बाद किताब से दोबारा इन चीजों को आप उनको कहें कि रिपीट करें किताब में देख कर, तो उसमें बाज़ औक़ात ऐसा होगा कि बहुत सारे लफ्ज ऐसे होंगे जो गलत जबान पे चढ़ गए थे, गलतियां हो रही थी, वो फिर उसकी तस्सीह हो जाएगी। अगर नहीं करेंगे तो बाज़ औक़ात फिर गलती वो आगे तक चलती चली जाती है, हत्ता कि बुढ़ापे की दहलीज पे कदम रखने तक इंसान उन गलतियों से महफूज नहीं रह सकता है। की खिदमत में अर्ज कर रहा था, तो इसलिए इसमें कोई शर्म और झिझक की बात नहीं है कि जो चीजें आप पहले बचपन में बहुत पहले सीख चुके हैं और जिसके बारे में हम फखरन दावा करते हैं, ये तो हमने बचपन में ही सीख ली थी, हमने बाकायदा हाफिज साहब आते थे, कारी साहब आते थे, उनसे हमने पढ़ी है, तो एक दफा उनको चेक करवा लें, ये हमारा मशवरा है। बाकी आपकी मर्जी है, आप अल्लाह ताला की बारगाह में खुद जवाब दे हैं। अगर आप सही पढ़ रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, गलत पढ़ रहे हैं तो आपको तशवीश खुद होनी चाहिए। हमारा सिर्फ एक मशवरा है, अगर समझ ले तो बहुत अच्छी बात है। और हमारा, मैंने पहले वजाहत कर दी कि खुदा न खास्ता ये कहना मकसूद नहीं है कि जितने मुसलमान भाई और बहनें नमाज पढ़ रहे हैं सबकी नमाजों में, सबकी किराअतों में जरूर कोई गलती है, ये भी हमारा दावा नहीं है। हो सकता है कोई बहुत ही खूबसूरत पढ़ता हो और बिल्कुल सही पढ़ता हो, इसका भी इनकार कोई नहीं कर सकता, लेकिन ऐसा हुआ है और होता है और ये हकीकत है। हमें तकरीबन 20-22 साल हो गए इस फील्ड में मुसलसल काम करते हुए, और मैं वैसी अवामी आदमी हूँ, अवाम में बहुत ज्यादा रहता हूँ, अवाम को बहुत करीब से देखता हूँ, उसके मसाइल बहुत करीब से समझता हूँ, और हमने सब चीजें जो अवाम की शरई हाजात हैं उन्हें बहुत ही नजदीक से देखा है, समझा है और इसलाह की कोशिश भी की है। इसलिए मैं कोई हवाई बात नहीं करूंगा, सुनी सुनाई बात नहीं करूंगा, बल्कि ये तो हमारे रोजमर्रा के मामूलात में चीजें शामिल हैं, इसलिए थोड़ी सी हिम्मत कर लें बेहतर है। अब देखें, नमाज सबसे पहले नियत का मसला है कि हमारे बाज़ भाई बहन समझते हैं, वैसे तो मैं इसकी वजाहत नमाज की शरायत में कर चुका हूं, लेकिन चूंकि हम दोबारा कर रहे हैं तो मैं समझा देता हूं कि नियत असल में दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं। जबान से नियत करना कोई लाजिम जरूरी नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में, फिर ताबीन तबा ताबीन वगैरह के दौर में इस तरह जबान से नियत करने का रवाज था ही नहीं। बस वो ऐसी आए, दिल में नियत को हाजिर किया और अल्लाहु अकबर स्टार्ट हो गई नमाज। लेकिन बाद में जब फुकहाए किराम ने लोगों की गफलत को देखा और पे दर पे ये क्वेश्चंस आए, अक्सर आना शुरू हुए कि जी हम आके खड़े हुए और बस हमने तकबीर लगा दी और ये याद ही नहीं रहा कि हम कौन सी नमाज पढ़ रहे हैं, बड़ी परेशानी हुई, अब क्या हुक्म होगा, तो फिर ये मतलब इसको मुस्तहब करार दिया फुकहा ने कि बेहतर ये है कि आपके दिल में जो भी नियत मौजूद है उसे जबान से अल्फाज की शक्ल में इतनी आवाज से कह लें कि आपके कान अपनी आवाज को सुन लें। इसका फायदा यह होगा कि दिल के अंदर जो चीज मौजूद थी, ऐसा ना हो कि तकबीर के वक्त वो चीज गायब हो, बल्कि जब आप पढ़ेंगे तो जब आप पढ़ रहे हैं तो दिल भी, जबान से पढ़ने से दिल भी हाजिर होगा, तवज्जो भी इस तरफ होगी और कल में मौजूद नियत महफ नहीं होगी और उस नियत का तकबीर तहरीमा के साथ इत्तिसाल भी हो जाएगा। इसलिए याद रखें, जरूरी है कि नियत दिल में हाजिर हो और मुत्तसिलन हम तकबीर लगाएं। ऐसा नहीं है कि आप वुजू खाने पर नमाज की नियत कर लें और फिर आपने चले गए बाहर कहीं दोस्तों से बातें कर रहे हैं और फिर अचानक आप खड़े हुए अल्लाह अकबर कह दिया, अब ये याद ही नहीं आ रहा कि क्या पढ़ रहा हूं और क्या नहीं पढ़ना है, और आपने सोचा भी पहले नियत की थी शायद वही काफी होगी, ऐसा नहीं है। हाँ, अगर दोबारा हाजिर होगी तो अलग बात है, अगर दोबारा नियत हाजिर नहीं हुई है तो उस पहले वो वाली पहली नियत काफी नहीं होगी। तो इसलिए आप जबान से कह सकते हैं कि मसलन मैं नियत करता हूं दो रकात नमाज फजर, दो रकात नमाज फर्ज आज की फजर की, अगर आज ना भी कहें तब भी काफी है, आज की फजर की वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में रकबुल शरीफ की तरफ। अगर आप इमाम के साथ हैं तो पीछे इस इमाम के, ये भी आप कह सकते हैं, तो इस तरह आप करके फिर तकबीर लगाएंगे। तो अब तकबीर लगाएंगे, अच्छा बाज लोग ये गलती करते हैं कि जब सुन्नतें पढ़ते हैं तो यूं नियत कर लेते हैं, नियत करता हूं चार रकात नमाज सुन्नत जोहर की वास्ते रसूलुल्लाह के। ये मैंने खुद मतलब बाद लोगों की जबान से सुना है और उनकी तस्सीह भी की है और उन्हें तस्सीह करने के लिए सुनाई भी है कि इस तरह हम नियत करते हैं। तो याद रखें, ये इस तरह कहना बहुत सख्त जुमला है, क्योंकि चाहे फजर फर्ज हो, वाजिब हो, सुन्नत हो, नफल हो, इबादत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए होगी, किसी रसूल के लिए नहीं होती है, किसी सहाबी के लिए नहीं, किसी अवली के लिए नहीं। तो ये कहना गलत होगा कि सुन्नत वास्ते रसूलुल्लाह के,
यूं कह सकते हैं कि रसूलुल्लाह की सुन्नत, नियत करता हूं चार रकात नमाज सुन्नत नमाज ज़ोर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, यानी सरकार की सुन्नत को अदा करता हूं, एक अलग बात है। और एक एक सरकार के लिए चार सुन्नत अदा करता हूं, ये गलत बात है, क्योंकि इसमें अगरचे आदमी की नीयत नहीं होगी कि मैं सरकार की इबादत कर रहा हूं, लेकिन अल्फाज से यकीनी सी तौर पर शायबा हो रहा है कि जैसे हम चार रकत की इबादत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिजा और कुर्ब के हुसूल के लिए कर रहे हैं। और याद रखें, कोई भी इबादत मादल्ला अगर गैरुल्लाह के लिए की उसके कुर्ब हासिल करने के लिए, उसके तकर्रुब के लिए, तो ये शिर्क है और इंसान तबाह बर्बाद हो जाएगा, मुर्तद हो जाएगा, उसके सारे आमाल बर्बाद हो जाएंगे। लेकिन ये मैं फिर तवज्जो कीजिएगा, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि जो अभी तक ये जुमले कहते रहे वो काफिर और मुर्तद हो गए, इसलिए कि ऐसे जो लोग होते हैं वो भोले भाले किस्म के होते हैं और उनके कहने का मकसद यही होता है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत अदा कर रहे हैं, लेकिन वो अल्फाज ऐसे अदा कर देते हैं कि सुन्नत वास्ते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, ये बात दुरुस्त नहीं है और ये जुमला ना कहें बेहतर है। लेकिन अगर कोई इसी इरादे के साथ कहे, इस इरादे के साथ, इस नीयत के साथ, इस कस्द के साथ कि मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत कर रहा हूं, तो फिर उसके कुफ्र और शिर्क में कोई शुबा नहीं रहेगा। इसे थोड़ी तवज्जो कर लें। अब याद रखें कि जब आप तकबीर लगाएं तो खड़े होने का तरीका, पहले मर्दों के मैं अर्ज कर देता हूं, चले खवातीन के साथ साथ कहता हूं, मर्द जो हों इस तरीके से पांव बिल्कुल सीधे होने चाहिए और उनके दरमियान चार उंगलियों का फासला रखना मुस्तहब है, चार उंगली का फासला, चाहे आप जमात के साथ पढ़ रहे हों, चाहे आप तनहा पढ़ रहे हैं, पैरों के दरमियान चार उंगली का फासला बस इतना हो, करीब करीब पांव रखें, बहनें भी इसी तरीके से पैर रखेंगी। इसके बाद जब तकबीर लगाने लगे तो चेहरा उठा हुआ हो, बाज लोग अपने पैरों को देख के तकबीर लगाते हैं, हमने नमाज़ी हज़रात को देखा है, यूं देखते हैं चेहरा झुका हुआ होता है, ये सुन्नत के मुताबिक नहीं है। मुस्तहब ये है कि चेहरा काबतुल्लाह की समत हो, बल्कि फुका ने लिखा है कि निगाहें भी सामने हो, काबतुल्लाह की समत निगाहें रखकर और फिर तकबीर लगाई जाए। तो बहनें भी ऐसी करेंगी कि चेहरा काबतुल्लाह की समत होगा और फिर निगाहें भी काबतुल्लाह की समत रखी जाए। इसके बाद हाथ उठाने की बारी आएगी। हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह तआला अन्हों के नजदीक मर्द के लिए सुन्नत और सुन्नत तरीका यह है कि वो अपने हाथों को इतना ऊंचा उठाए कि उसके कान, ये जो अंगूठे हैं, ये कान की लौ की सीध में हो जाएं। इस तरह कर लें तब भी ठीक है, लेकिन लगा लेना ये, और फुका ने फरमाया कि अच्छा है कि लगा लें कान तक इस तरीके से, और हथेली बिल्कुल सीधी हो काबतुल्लाह के समत, उंगलियां ना बिल्कुल मिली हो ना बहुत ज्यादा खुली हो, अपने नॉर्मल हालत पे छोड़ दें लेकिन बंद भी ना रखें। उंगलियां और हथेली का इस वक्त क़िबला काबतुल्लाह ही होना चाहिए और इस तरह करके फिर अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांधेंगे। आपको बताया था कि जब आप नमाज के लिए खड़े हों तो हर उस चीज को दूर करने की कोशिश करें जो नमाज में यकसुई की राह में रुकावट बन सकती हो। खड़े हो जाएं तो तीन बार अपनी बाएं जानिब अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियिल अज़ीम पढ़कर तीन दफा थू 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 कर दें। थूकेंगे नहीं बाकायदा, लेकिन बस यूं कस्द इरादा करें जैसे मैं शैतान के मुंह पर थूक रहा हूं, तो शैतान भाग जाता है। और इसके बाद फिर दोनों पैरों के दरमियान चार उंगलियों का फासला रखें, ना बहुत ज्यादा फैला के रखें ना बहुत ज्यादा मिला के रखें, चार उंगलियों का फासला बस नॉर्मल होना चाहिए, ये सुन्नत करीमा है। और पांव सीधे काबतुल्लाह के समत हो, बस यूं खड़े होते हैं ऐसे टेढ़े पांव करके खड़े होते हैं, ये सही नहीं है, बल्कि सीधे पांव रखना सुन्नत करीमा है। इसके बाद चेहरा भी हमारा तकबीर के वक्त उठा होना चाहिए और काबतुल्लाह के समत हो। बाज हमारे भाई नीचे देखकर तकबीर लगाते हैं, पांवों को देख के तकबीर लगाते हैं, ये तरीका खिलाफ सुन्नत है। चेहरा आपका काबतुल्लाह के समत होना चाहिए। और इमाम आजम अबू हनीफा रदी अल्लाह ताला अन्हों के लिए मर्द के लिए सुन्नत ये है कि वो अपने अंगूठों को कान की लौ के साथ करे। तो चाहे आप यूं इस तरह तकबीर लगा लें या कानों से टच ही कर लें तब भी ठीक है, कि हाथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऊंचा उठाना साबित है कंधों तक, एक रिवायत में कंधों तक, एक रिवायत में है कानों तक, दोनों को मिलाकर फिर ये नतीजा निकाला कि इस तरह हाथ अंगूठियां रखें तो कानों के बराबर भी हो जाएंगे और कानों तक हाथ उठना भी, कंधे से ऊपर हाथ उठना भी साबित हो जाएगा, मुतहक्कक होगा। तो उंगलियां जो जिस वक्त तकबीर लगाई जाती हैं सारी उंगलियां अपनी नॉर्मल हालत पर छोड़ दें, ना बिल्कुल मिलाएं ना बहुत ज्यादा खोलें, बल्कि नॉर्मल हालत पर हो, और हथेली का और उंगलियों का रुख काबतुल्लाह की समत हो, यानी इस तरीके से, और फिर ये आप तकबीर लगाएंगे।
तो इससे मालूम हुआ कि ये सुन्नत मुस्तहबा है कि हथेली और उंगलियों का रुख काबतुल्लाह की तरफ हो। तो बाज जो हैं वो इस तरह तकबीर लगाते हैं, यूं हाथ बंद करके यूं, ये भी खिलाफ सुन्नत है समझ लें। इस तरह बाज इस तरह करके लगाते हैं तकबीर, यूं यूं तकबीर लगाते हैं। तो ये हथेलियां दाएं बाएं हो गई, काबतुल्लाह की समत नहीं हुई, तो ये खिलाफ सुन्नत है। इसलिए सुन्नत ये है कि इस तरह हो और उंगलियां अपने नॉर्मल हालत पर छोड़ दें और तकबीर लगाएं, अल्लाहु अकबर कहकर मुत्तसिलन हाथ बांध लें। तो ये तकबीर लगाते ही हाथ फौरन बांध लेना सुन्नत करीमा है। बाज हजरात को देखा है कि वो यूं तकबीर लगाते हैं अल्लाहु अकबर, फिर हाथ छोड़ देते हैं, फिर हाथ बांधते हैं। बाज यूं करते हैं अल्लाहु अकबर, फिर यूं करके करते हैं। ये मुख्तलिफ तरीके बहरहाल राइज हैं मस्जिदों में, लेकिन सही जो हमने आपको बताया वो यही है कि आप तकबीर लगाएं और अल्लाह अकबर कहते हुए फौरन सीधे हाथ बांध लें, नीचे छोड़ने की हाजत नहीं है। और ये थोड़ा सा एक वर्जिशी अंदाज इख्तियार करने की जरूरत नहीं है, बस अल्लाह अकबर कहा और हाथ बांध लिए। बहनें जो हैं वो ज्यादा ऊंचे हाथ नहीं उठाएंगी, मर्दों के लिए तो था सुन्नत के वो कंधे तक हाथ उठाएं, कान की लौ से अंगूठों के सिरे लगा लें तो बेहतर है। बहनें बस सीने तक हाथ उठाएं, बस इस तरह अल्लाह अकबर कहकर फौरन हाथ बांध लें, वो इससे ऊपर नहीं करेंगी। और ख्वातीन के लिए एक रिवायत के मुताबिक सीने के ऊपर हाथ रखना सुन्नत है और एक रिवायत के मुताबिक सीने के बिल्कुल नीचे हाथ रखना सुन्नत करीमा है। यानी जो तालीम शरा है वो यही है। और मर्द के लिए अफजल यही है कि वह नाफ के नीचे अपने हाथ बांधे। अगरचे सीने पर हाथ बांधना भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, लेकिन हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु की अहादीस करीमा में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक के आखिरी अय्याम का जो अमल मनकूल है वो यही है कि आप नाफ के नीचे हाथ बांधते थे। और अदब भी इसमें आप देखें ज्यादा नजर आता है सीने पर हाथ बांधने में और नीचे हाथ बांधने में फर्क है। तो बहनें तो वही अपना जो हमने बताया कि सीने पर या सीने के नीचे हाथ बांधे, और मर्द हजरात के लिए अहनाफ के नजदीक सुन्नत यही है कि वो नाफ के नीचे हाथ बांधे अदब के साथ। बहनें जो हैं वो जब हाथ रखेंगी तो वो उंगलियां मिली होनी चाहिए, इस तरह हाथ बस इस तरह रखें, ये पकड़े नहीं, उंगलियां खोले नहीं, बस इस तरह हाथ रखें ऊपर ये। लेकिन मर्द के लिए सुन्नत करीमा ये है, यानी सुन्नत मुस्तहबा ये है कि इस तरह रखें कि ये जो आपकी हथेली है ये यहां पर आए, इसके जोड़ के ऊपर ये हथेली आनी चाहिए, और ये जो छोटी उंगली है और अंगूठा इसका कलाई पर ये हल्का बनाए, और तीन उंगलियां ये इसके ऊपर आनी चाहिए। ये तरीका सही नहीं है, ये तरीका सही नहीं है, बल्कि इस तरीके से कि तीन उंगलियां ऊपर हों और अंगूठे और ये छोटी उंगली और अंगूठे का हल्का बना लें इस तरीके से ये, और फिर उसके नाफ के नीचे रखें और फिर सर झुकाकर उस मकाम को देखें कि जहां पर हालत सजदा में हमारी पेशानी जमीन पर लगेगी, ये सुन्नत करीमा है। इसके बाद फिर आगे खिरात वगैरह का सिलसिला जो इंशाल्लाह मैं अर्ज करता हूँ। और चूंकि अक्सर हमने नमाजें देख देख कर सीखी होती हैं, और बाज़ औक़ात जिसको देख कर सीख रहे होते हैं बाज़ औक़ात वो खुद खिलाफ सुन्नत तरीके से नमाज पढ़ रहा होता है, तो फिर जैसी वो हरकतें कर रहा होता है, जैसी वो अरकान की अदायगी इख्तियार किए हुए होता है, हम भी वैसी ही अदायगी करना शुरू कर देते हैं। और जब ये मुआवला छोटे बच्चों के साथ होता है कि जिनको शऊर भी हासिल नहीं होता कि हमें कौन से अमल को किस अंदाज से देखना चाहिए और कौन सी चीज ये शख्स वाकई इबादत के तौर पर कर रहा है और कौन सी किसी तबीयत के तकाजे की वजह से या और किसी वजह से है, वो हर चीज को एक इबादत का हिस्सा समझते हुए इख्तियार करना शुरू कर देते हैं और उससे नुकसान होता है। ये वजह आप देखेंगे कि छोटे बच्चे होते हैं, कभी आप नमाज पढ़ रहे हैं, आपने तशहुद में उंगली उठाई, अब बिलफज एक झटका सा आ गया यूं करके, तो वो बच्चे भी ना अपनी उंगली यूं करेंगे, झटका करेंगे, वो समझेंगे शायद ये भी एक तरीका होगा इबादत का। बस ये होता है बाज़ औक़ात के हमारे बच्चे या यंग जनरेशन जो होती है जिन्होंने बचपन में सीखा नहीं होता, फिर बाकायदा कोई उस्ताद इख्तियार नहीं किया, अब जोश चढ़ा जी चले मस्जिद में चलते हैं नमाज पढ़ने के लिए या जुमा पढ़ने के लिए आए, वो वजू खाने पर बैठते हैं, जैसे कोई वजू कर रहा है वैसा देख देख के सीख लिया, जैसे नमाज पढ़ रहे हैं वैसे नमाज भी पढ़ डाली, तो गलतियां बहरहाल बहुत रह जाती हैं। तो हमने आपको पिछली दफा बताया था तकबीर से लेकर हाथ बांधने तक का तरीका अर्ज किया था कि आप हाथ बांध लें, इसके बाद फिर आप सना पढ़ेंगे, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक इस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक। ये पढ़ने के बाद अगर आप इमाम हैं तो फिर औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम,
کہ یہ دونوں اعوذ باللہ اور بسم اللہ یہ قراءت کے تابع ہیں، قراءت ہوگی تو یہ کرنا ہے، اگر قراءت نہیں ہے تو نہیں کرنا ہے۔ لہذا عند الاحناف، احناف کے نزدیک چونکہ مقتدی امام کے پیچھے قراءت نہیں کرے گا، تو جب قراءت نہیں تو جو اس کے تابع چیزیں ہیں وہ بھی نہیں، لہذا معلوم یہ ہوا کہ مقتدی صرف ثنا پڑھ کے خاموش ہو جائے گا، ایسا نہیں کہ وہ آگے اعوذ باللہ بھی پڑھے پھر بسم اللہ بھی پڑھے، یہ اس کے لیے خلاف سنت ہوگا۔ تو آپ کو میں نے بتایا کہ پہلے ثنا پڑھے گا، امام مقتدی دونوں کو لے کے چلتے ہیں، جیسے امام ہے تو وہ ثنا پڑھیں گے اور پھر اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھیں گے امام صاحب جو ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا اعوذ باللہ اور بسم اللہ پڑھنا یہ قراءت کے تابع ہیں اور امام نے قراءت کرنی ہوتی ہے، اس لیے وہ دونوں چیزیں پڑھیں گے۔ لیکن مقتدی چونکہ امام کے پیچھے احناف کے نزدیک قراءت نہیں کرے گا، تو جب قراءت نہیں کرے گا تو جو چیز اس کے تابع ہے اسے بھی نہیں کرے گا، تو لہذا اعوذ باللہ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم نہیں پڑھیں گے۔ پھر امام صاحب جو ہیں الحمد شریف پڑھیں گے اور ہم خاموش رہیں گے۔ اب اگر وہ جیسے جہری نماز ہوتی ہے، فجر ہے اور مغرب ہے، عشاء ہے، یا جمعہ ہے، یا عیدین ہے، تو امام صاحب جب الحمد شریف ختم کریں گے تو امام کے لیے بھی سنت ہے اور مقتدیوں کے لیے بھی سنت ہے کہ وہ آمین کہیں۔ ہاں، ظہر اور عصر میں چونکہ ہمیں قراءت سنائی نہیں دے گی تو پھر یہ سنت پوری نہیں کر سکتے ہیں۔ اب اس آمین میں اختلاف ہے کہ بلند آواز سے کہی جائے یا آہستہ کہی جائے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے دلائل یہ ہیں کہ بلند آواز سے کہی جائے، جیسے کہ حرمین میں بھی اگر آپ جائیں گے تو جب امام وللین کہتے ہیں تو سب زور سے کہتے ہیں آمین، لیکن ہمارے عند الاحناف آمین کا آہستہ کہنا ہی سنت مبارکہ ہے۔ اس پہ دلائل بھی موجود ہیں، عقلی دلیلیں بھی ہیں، تو دلائل پہ ہم بعد میں گفتگو کر لیتے ہیں، پہلے میں تھوڑا سا اجمالی ہے کہ اس طرح طریقہ آپ کو عرض کر دیتا ہوں۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ الحمد شریف اگر مقتدی سن رہا ہے تو وہ اس کے بعد آمین کہے گا، سنت ہے، اور اگر نہیں سن رہا تو وہ نہیں کہہ سکے گا، لیکن امام کے لیے الحمد کے بعد آمین کہنا سنت ہے کیونکہ وہ تو الحمد پڑھ ہی رہا ہے۔ اس کے بعد پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا امام کے لیے سنت ہے کیونکہ آگے سورت پڑھنی ہے، اور مقتدی چونکہ سورت نہیں پڑھے گا تو لہٰذا وہ اس کے تابع والی جو تابع چیزیں وہ بھی نہیں پڑھے گا، تو بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھیں گے۔ سورت پڑھنے کے بعد پھر امام صاحب اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع کریں گے، مقتدی بھی اللہ اکبر کہیں گے، یہ سنت کریمہ ہے۔ پھر رکوع کی تسبیحات امام صاحب بھی پڑھیں گے اور مقتدی بھی پڑھیں گے۔ کہ مرد کو چاہیے کہ جب وہ رکوع کرے تو پیر بالکل سیدھے ہونے چاہیے، ان میں اس طرح بینڈ نہ ہو، ہاتھ بالکل سیدھے ہوں، ان میں بھی کوئی اس طرح مڑے ہوئے نہ ہوں، کمر بالکل سیدھی ہو، سر بھی کمر کے سیدھ میں ہو، آگے سے جھکا ہوا نہ ہو، بالکل سیدھ میں ہونا چاہیے مرد کے لیے، اور دونوں ہاتھوں سے اپنے گھٹنوں کو اس طرح پکڑ لیں، یوں نہ ہو کہ اس طرح چاروں انگلیاں ایک طرف، انگوٹھا ایک طرف، یہ غلط ہے، اور یہ اس طرح پنجوں کے اوپر انگلیاں ملا کے رکھ لی جائیں، گھٹنوں کے اوپر ملا کے رکھ لی جائیں، یہ بھی مرد کے لیے سنت نہیں ہے۔ مرد کے لیے سنت یہ ہے کہ وہ انگلیاں کو اچھی طرح پھیلائے اور اپنے گھٹنوں کو پکڑ لے، اور تین بار کم از کم سبحان ربی العظیم آپ پڑھیں گے، اگر عظیم وا پڑھنے میں دقت ہوتی ہے تو سبحان ربی الکریم بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، جس کو تجوید نہیں آتی تو بہتر یہ وہ کریم کے ساتھ پڑھ لے، سبحان ربی الکریم، جیسے عظیم ہے وا کو تھوڑا سا موٹا پڑھنا ہوتا ہے، تین بار کم از کم ہے، پانچ بار بھی پڑھ سکتے ہیں، سات بار بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اور دوران رکوع ہماری نگاہ پاؤں کی پشت پر ہونی چاہیے، یہ سنت کریمہ، یا اپنے انگوٹھوں پہ رکھیں، یہاں سے نگاہ ہٹنے نہ دیں تو انشاءاللہ وسوسے نہیں آئیں گے۔ بعض اوقات نماز پڑھتے ہوئے جب جماعت کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہیں تو شیطان خیال ڈالتا ہے برابر والے کے پاؤں کو دیکھ، اس کے پاؤں کو دیکھ، اس وقت بڑا اپنے آپ کو روکنا چاہیے اور صرف اپنے پاؤں پہ نگاہ رکھیں، ساتھ والے کے پاؤں کیسے ہیں، انگلیاں کیسی ہیں، رنگ گورا ہے یا کالا ہے، اس کے پاؤں پہ میل ہے یا نہیں ہے، بال ہیں یا نہیں ہے، یہ چیزیں نہ دیکھیں، کیونکہ یہ شیطان اسی طرح انسان کو مشغول کر دیتا ہے کہ نماز کے دوران وہ کسی اور چیز کی طرف متوجہ ہو جائے اور موجودہ وقت کی برکات سے محروم رہے۔ اس لیے بڑے خلوص کے ساتھ اپنے پاؤں کی پشت پر نگاہ کو سختی سے جما کر رکھیں، دائیں بائیں نہ ہونے دیں۔ پھر امام کے لیے سنت ہے کہ وہ کہے سمیع اللہ لمن حمدہ، اور مقتدی جو ہیں وہ اس کو نہیں کہیں گے سمیع اللہ لمن حمدہ، بلکہ وہ کہیں گے ربنا لك الحمد، یا پھر ربنا ولك الحمد، یہ بھی کہہ سکتے ہیں اللہم ربنا لك الحمد، یا اللہم ربنا ولك الحمد،
सब ये चारों तरीके से जायज है। और इसके बाद फिर इमाम साहब अल्लाह अकबर कहेंगे, जो सजदे में जाने के लिए तकबीर है, मुक्तदी भी ये तकबीर लगाएंगे कि उनके लिए भी सुन्नत है। हम लोग सजदे तक पहुंच चुके थे, रुकू का पूरा तरीका मैंने आपको बताया। सजदे में जब इंसान जाए तो अल्लाह अकबर कहते हुए हम सजदे में जाएंगे, और सजदे में जाने का सुन्नत के मुताबिक मर्दों के लिए तरीका यह है, मर्द जो सेहतमंद भी हो। मरीज और औरत का तरीका थोड़ा सा जुदा गाना है, मैं अर्ज करता हूँ कि जो सेहतमंद आदमी है उसके लिए तरीका कार ये है कि सबसे पहले जब वो सजदे में जाने लगे तो अपने दोनों हाथ घुटनों पर रखे और आहिस्तगी के साथ घुटने दोनों पहले जमीन पर रखेगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि जोर से धमाके से जमीन पर रखे, ये खिलाफ सुन्नत है। आराम से जमीन पर रखें, पहले दोनों हाथ घुटने पर रखें, दोनों घुटने जमीन पर, फिर दोनों हाथ जमीन पर, और इसके बाद नाक, इसके बाद पेशानी। तो सबसे पहले घुटने आहिस्तगी से रखेंगे, इसके बाद दोनों हाथ। हाथों की कैफियत सजदे के अंदर ये होगी कि तमाम उंगलियां किबला रूह हों, और इनको अपने हाल पर छोड़ देना, बहुत मिलाएं ना बहुत ज्यादा खोलें, अपने हाल पर जैसे आम नॉर्मल हालत में ऐसे रखें। इसके बाद नाक और फिर पेशानी रखेंगे, और ये हाथ इस तरह होने चाहिए कि इनके अंगूठे का जो सिरा है, समझ लीजिए ये कान की लौ की सीध में जमीन पर हो, और नाक की खाली नोक ना लगे, बल्कि नाक की जो ये सख्त हड्डी होती है ये थोड़ी जमीन पर लगनी चाहिए, लेकिन सिर्फ लगनी चाहिए, ये नहीं कि उसको इतने जोर जोर से दबाएं कि नाक ही टेढ़ी हो जाए, या ये सामने की हड्डी जो है वो इतने ज्यादा दबाएं कि चपटी हो जाए बिल्कुल। तो ये मुबालगा आराई भी बाज़ औक़ात मसाइल ना समझने की बिना पर होती है। और इसके बाद फिर पेशानी जमीन पर रखेंगे। पैरों की कैफियत ये होगी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मुस्लिम शरीफ में वाज़ह तौर पर मौजूद है कि जब आप सजदा फरमाया करते थे तो आपके दसों उंगलियों का रुख क़िबले की तरफ हो जाया करता था, यानी पैरों की दसों उंगलियों को आप मोड़ कर किबला रू कर दिया करते थे। इसलिए यही तरीका सबसे बेहतर है, और चूंकि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक दायमी तरीका साबित हुआ, लिहाजा उलमाए किराम ने बयान फरमाया कि जैसे ये उंगली है, मसलन ये पांव की उंगली है, इसके नीचे जितना हिस्सा है इसको पेट कहते हैं, पेट, उंगली का पेट। तो चूंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दसों उंगलियां मुड़कर किबला रू हो जाया करती थी, और ये अक्सर आपका अमल साबित हुआ, तो इसको फिर फुकहाए किराम ने बड़ी अहमियत दी है कि इसका मतलब ये हुआ कि ये कोई मामूली चीज नहीं है, पांवों की उंगलियों का जमीन पर लगना भी एक बहुत ही अहम शय है। इसी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसका एहतिमाम फरमाया। लिहाजा फिर फुकहा ने जब तमाम जुजियात का मुताला किया तो नतीजा निकाला कि दसों उंगलियों में से कम अज कम एक उंगली का पेट जमीन पर लगना फर्ज है। हम पैर की बात कर रहे हैं, हाथों के नहीं। एक उंगली का पेट जमीन पर लगना फर्ज, दोनों पैरों की तीन तीन उंगलियों का पेट जमीन पर लगना वाजिब, और 10 की 10 उंगलियों का पेट जमीन पर लग जाना सुन्नत करीमा है। लिहाजा मालूम हुआ कि जो हजरात अपने पंजे मुकम्मल तौर पर मोड़ सकते हैं उनके लिए सुन्नत यही है कि रखकर और अच्छी तरीके से इनको दबाएं ताकि 10 की 10 उंगलियां पंजे मुड़कर काबतुल्लाह की सब उंगलियों का रुख हो जाए। लेकिन जो कमजोर है, जो बूढ़े हजरात हैं, या बहुत ही भारी बदन है किसी का, मुकम्मल तौर पर उंगलियां नहीं मुड़ती, पैर मोटा है, तो फिर वो जितना हो सके उतना कर ले, बस जितना हो सके। लेकिन ये नहीं करना चाहिए कि बाज लोग आप देखेंगे कि सजदे में जाते हैं दोनों पैर पीछे से उठा लेते हैं। याद रखें कि जिसने दोनों पैर उठा के रखे सजदे में, उसका तो सजदा होगा ही नहीं। जब सजदा नहीं होगा तो नमाज भी नहीं होगी। इसी तरह बाज सिर्फ उंगलियों के सिरे रखते हैं, यूं इस तरह सिरे, सिर्फ उंगलियों के सिरे, हल्का सा यूं अंगूठा रखा होता है, बाकी उंगलियां यूं टेढ़ी मेढ़ी होती हैं, सिर्फ अंगूठा रखा हुआ है। ये भी तरीका बिल्कुल गलत है। कोशिश यही करें कि आप रखकर थोड़ा सा इसको दबाएं जहां तक हो सकता है, आसानी के साथ, जबरदस्ती की जरूरत भी नहीं है, लेकिन जहां तक हो सके बिल्कुल दबाकर पढ़े ताकि फर्ज वाजिब शर्त वगैरह पूरी हो। तो आपकी खिदमत में अर्ज कर रहे थे कि जब इंसान सजदे में जाए तो उसे कोशिश ये करनी चाहिए कि अपने पैरों की दसों उंगलियों को मोड़कर उन तमाम का रुख किबले की सम्त कर दे। अगर दसों उंगलियां नहीं मुड़ सकती, जितना हद तक वह पांव को दबा सकता है दबाए, हाँ जो मजबूर है वो माजूर है, तो शरीयत ने उसको फिर रियायत दी है। अगर कोई ऐसे हैं कि बहुत ही भारी बदन है, पांव पंजे मुड़ते ही नहीं है, उसमें फिर अगर सीधी भी उंगली खड़ी करेंगे तो इंशाल्लाह उनका सजदा हो जाएगा, अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। लेकिन ये जो हजरात करते हैं कि पांव दोनों के दोनों उठा लेते हैं, ये बिल्कुल गलत है, इस तरीके से नहीं करना चाहिए। तो ये अच्छा, अब सजदे में होना ही चाहिए कि
आपने सबसे पहले हम सेहतमंद और मर्द के बारे में अर्ज कर रहे हैं कि पहले दोनों घुटनों पे हाथ रखें, फिर नरमी से दोनों घुटने जमीन पर, फिर दोनों हाथ, फिर नाक, फिर पेशानी, और पैरों की दस उंगलियों को मोड़कर किबला रुख कर लिया जाए। और मर्द के लिए सुन्नत मुबारक ये है कि उसकी पिंडलियां जमीन से थोड़ी ऊंची हों और राने पिंडलियों से जुदा हों, पेट रानों से जुदा हो, और ये बाजू जो हैं ये थोड़ा सा फैल के वो सजदा करे। लेकिन ऐसा भी ना करे जमात के अंदर कि ये फैलाया, एक आदमी उधर गया बेचारे उधर गया, ये गलत तरीका है। तो फिर आदमी सिमट भी सकता है क्योंकि पड़ोसी का भी लिहाज करना होता है। लेकिन जब तन्हा नमाज पढ़ रहे होते हैं तो फिर अच्छी तरीके से फैल कर सजदा करना मर्द के लिए सुन्नत करीमा है। और हालत सजदा में इंसान की निगाह नाक की नोक पर होनी चाहिए, ये मुस्तहब है। इस पे इंशाल्लाह इसकी वजह से वसवसे कम से कम आएंगे, जैसे कि मैंने आपकी खिदमत में वजाहत अर्ज की थी। तो ये मर्द के लिए सजदा करने का तरीका होता है। अब जो बेचारे कमजोर हजरात हैं या बूढ़े हजरात होते हैं या खवातीन हैं, अगर ये इस तरह करें कि सजदे में जाते हुए पहले दोनों हाथ जमीन पर रख लें फिर घुटने रखें, तो इसकी भी गुंजाइश निकल सकती है, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और खवातीन के लिए सुन्नत मुबारक यानी मुस्तहब तरीका यही है कि ये सिमट के सजदा करें। अच्छा, मर्द के लिए एक बात मजीद रह गई थी कि कलाई जो है ये जमीन पर बिछी हुई ना हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया कि इस तरह सजदा ना करो कि तुम्हारी कलाई यूं बिछी हो जैसा कुत्ता अपनी कलाई बिछा लेता है। तो आपने देखा होगा कुत्ता कभी बैठता है तो पूरी कलाई बिछा के बैठता है वो दोनों हाथों की। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमाया। तो लिहाजा से पंजा लगे जमीन पर और इसके बाद ये हाथ उठा हुआ होना चाहिए। लेकिन बहनों के लिए सिमट के सजदा करना यही मुस्तहब है। वैसे तो देखें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका बयान फरमाया वो मर्द औरत दोनों के लिए, इसको कोई इनकार नहीं कर सकता है। लेकिन ये तरीका ज्यादा से ज्यादा सुन्नत है, फैल के सजदा करना ज्यादा से ज्यादा सुन्नत है। जबकि औरत के बारे में उसके सितर की हिफाजत, उसके पर्दे का मामला, इस पे इतनी सख्त वईदात है और इतना सख्त शरीयत की तरफ से मुतालबा है कि वो करीबा वाजिब है, और वाजिब को पूरा करना, फर्ज को पूरा करना सुन्नत की रियायत से बेहतर होता है। इसलिए फुकहाए किराम ने और कई सहाबियात के अमल भी साबित हैं, मुसन्नफ इब्ने अबी शीबा किताब उठा के पढ़े कि सिमट के सजदा करने का बिल्कुल हुक्म भी है और खवातीन से साबित है सहाबियात से कि वो सिमट के सजदा किया करती थी। तो लिहाजा फिर औरतों के लिए हुक्म यही है कि वो सिमट के सजदा करें, बहुत फैल के मर्दों की तरह सजदा ना करें। इसमें आपकी खिदमत में सजदे के बारे में अर्ज कर रहे थे कि अगर खवातीन सजदा करें तो यहां दो चीजें हैं। अगर वो मर्दों की तरह सजदा करती हैं तो ज्यादा से ज्यादा सुन्नत की अदायगी है, इसको सब सुन्नत ही मानते हैं, कोई फर्ज या वाजिब नहीं कहता कि मर्दों की तरह फैल के सजदा करना कोई फर्ज है वाजिब है, ज्यादा से ज्यादा सुन्नत है। और औरत का पर्दा करना, औरत के लिए सितर की हिफाजत, और इसके अलावा और बहुत सारी ऐसी चीजें जिनमें औरत की कोई बेपर्दगी का मामला हो, उन चीजों से बचना औरत के लिए फर्ज या वाजिब का सा दर्जा रखता है। और बहुत ज्यादा उस पर शिद्दत भी की गई है, शरीयत की तरफ से वईदात भी बयान की गई हैं। लिहाजा जब बाज़ सहाबियात का ऐसा अमल भी साबित है, जैसे मैंने आपको किताब का हवाला दिया कि मुसन्नफ इब्ने अबी शीबा में आप देखें, और ये बड़े पाए के आलिम हैं, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के असातज़ा में इनका शुमार होता है। इन्होंने अपनी किताब में जब इस किस्म की रिवायात डाली हैं कि औरतों ने सिमट के भी सजदे किए हैं, तो फिर बेहतर ये है कि खवातीन सिमट के सजदा करें। इसलिए बहनें जो हैं जब वो सजदे में जाएं तो चूंकि उनका जिस्म नाजुक होता है, वो अगर दोनों घुटनों पे एकदम जोर देंगी तो तकलीफ भी हो सकती है। इसलिए औरत के लिए इजाजत है कि वो आराम से बैठकर पहले दोनों हाथ रख लें फिर घुटना रख लें, इसमें कोई हर्ज नहीं है। और इसके बाद फिर वो अपनी पेशानी रखें, नाक रखें और पेशानी रख लें, और बिल्कुल सिमट कर सजदा करें। उनके लिए अगर कलाई बिछ भी जाती है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि सिमटने में ऐसा मामला हो जाएगा। और वो अपने पेट रानों से मिला दें, राने अपनी पिंडलियों से मिला दें, पिंडलियां जमीन से मिला दें, और दोनों पैरों को एक जानिब निकाल दें, तब वो और सुरीन पे बैठ के वो सजदा करें। और यकीनी सी बात है कि जब वो एक जानिब पांव निकालेंगी तो अपने पैर की उंगलियां मोड़ नहीं सकेंगी, तो इनके लिए इसकी भी रियायत है कि ये पैर की उंगलियां मोड़े बगैर भी, हाँ पंजा इनका जमीन पे बस लगे तो इतना ही काफी है। तो आपकी खिदमत में हम अर्ज कर रहे थे कि बहनों को चाहिए कि बिल्कुल सिमट के सजदा करें, लिहाजा ये अपनी पेशानी जमीन पर रखें, नाक भी जमीन पर रखें, कलाइयां जमीन पर बिछें और बिछानी पड़ेंगी, क्योंकि जिस अंदाज से इनका सजदा होता है हाथ उठाना मुश्किल होता है। और फिर ये एक तरफ सुरीन पर बैठ के सजदा करें और दोनों पैर एक तरफ निकाल दें,
ये इसमें हया ज्यादा है, पर्दा ज्यादा है। एक औरत फैल के सजदा करे मर्दों की तरह, आप अगर किसी की निगाह उस पर पड़ जाए, और एक औरत सिमट के सजदा करे, तो आप गौर कर लें कि सितर की हिफाजत, पर्दा और शर्म हया का ज्यादा इजहार किस सूरत में है। तो इसलिए फुकहाए इस्लाम ने, तो बड़े बड़े फुकहा हैं, और सही बात है कि दीन का एक बहुत बड़ा हिस्सा उन फुकहा से हम तक पहुंचा है। वो खुदा न खास्ता ऐसे नहीं थे कि वो साहिब तकवा ना हो, परहेजगार ना हो, मुत्तकी ना हो, उनमें शर्म हया ना हो और शरीयत की पासदारी का वो लिहाज ना करते हों, ऐसी बात नहीं है। उन वो तमाम अच्छे औसाफ के हामिल थे और उन्होंने बहुत सोच समझ के ये मामला जिक्र फरमाए हैं। लिहाजा बहनों को चाहिए कि वो सिमट के ही सजदा करें, यही उनके लिए अफजल और मुस्तहब है। सजदे में आपको मुख्तसरन ये बताया था कि अगर कोई शख्स सेहतमंद है और मर्द है, तो उसके लिए तरीका ये होगा कि वो रुकू के बाद जब हम सीधा खड़ा होते हैं तो उसको कौमा कहते हैं, इसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए सजदे में जाएंगे, तो सबसे पहले अपने दोनों हाथ घुटनों पर रखें, फिर दोनों घुटने जमीन पर, फिर दोनों हाथ जमीन पर। और हाथ की कैफियत मर्द के लिए इस तरह होगी कि उंगलियां ना बिल्कुल मिली हों ना बहुत ज्यादा खुली हों, अपने हाल पर छोड़ दें और तमाम उंगलियों का रुख काबतुल्लाह की जानिब होना चाहिए। और बीच में सर रखें, पहले नाक फिर पेशानी आनी चाहिए, और हाथ इस पोजीशन में हों कि अंगूठों के सिरे कान की लौ की सीध में जमीन पर हों, और सजदे की हालत में नाक की नोक पर निगाह रखना मुस्तहब होता है। और मर्द को थोड़ा फैल कर सजदा करने का हुक्म है, चुनाचे उसकी पिंडलियां जमीन से, राने पिंडलियों से और पेट रानों से जुदा होना चाहिए। इसी तरह जो बाजू हैं ये पहलू से बिल्कुल चिपके हुए ना हो, बल्कि थोड़ा सा खोल कर करें, बशर्ते कि जमात में नमाज ना पढ़ रहे हों और ये किसी और के लिए बाइस से तकलीफ ना हो। अगर जमात में पढ़ रहे हैं लेकिन थोड़ा बहुत हाथ खोल सकते हैं तो ठीक है, लेकिन बाद वक्त बहुत ही क्लोज होते हैं लोग, तो फिर उसमें इतना नहीं फैलाने हाथ के, दूसरे के लिए बाइस से तकलीफ हो जाए। और पैर की कैफियत आपको बताई थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका पाक मनकूल है कि जब आप सजदे में जाते थे तो अपने दोनों पैरों की दसों उंगलियों को मोड़कर किबला रू कर लिया करते थे, इसलिए थोड़ा सा पंजा इस तरह दबाकर और तमाम उंगलियों का रुख किबले की तरफ कर दें। और ये भी आपको फिकही मसला अर्ज कर दिया था कि फुकहाए किराम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सजदे की कैफियत की पर मुश्तमिल तमाम अहादीस का अच्छी तरह मुतालआ करने के बाद ये नतीजा अखज किया कि ये जो पांव की उंगली है इसके बिल्कुल नीचे जो हिस्सा होता है उभरा हुआ, इसको पेट कहते हैं, उंगली का पेट। तो उन्होंने नतीजा निकाला कि दोनों पांवों की कम अज कम एक उंगली का पेट लगना शर्त है, अगर नहीं लगा तो सजदा नहीं होगा, और दोनों पैरों की तीन तीन उंगलियों का पेट लगना वाजिब और दसों उंगलियों का पेट लगना सुन्नत करीमा है। तो अगर कोई सुन्नत पूरी करेगा तो उसी में वाजिब और शर्त या फर्ज भी पूरा हो जाएगा। लेकिन बाद अवकात ऐसा होता है कि किसी का जरा जिस्म भारी होता है और पूरे पंजे मुड़ते नहीं हैं, या किसी को बीमारी है, उजर है, तकलीफ है, तो फिर वो थोड़ा सा जितना बस दबा सके उतना दबा ले, ज्यादा अपने आप को मशक्कत में मुब्तला करने की हाजत भी नहीं है। तो आपकी खिदमत में सजदे के बारे में अर्ज किया था कि इस तरीके से मर्द हजरात सजदा करें, लेकिन अच्छा जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस बयान फरमाई है, जो नमाज का तरीका इरशाद फरमाया है, वो यकीनन मर्द और औरत दोनों को शामिल है, इसका इनकार कोई भी नहीं कर सकता है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे में जो बहुत सारी चीजें बयान फरमाई, उनकी शरई हैसियत सुन्नत की है, फर्ज या वाजिब की नहीं है। जबकि औरतों के सिलसिले में अगर आप कुरान उठा लें, हदीस उठा लें, तो बहुत ज्यादा पर्दे की तलकीन है, उन्हें इस तरह रहने का हुक्म दिया गया कि पर्दा और सितर ज्यादा से ज्यादा रहे। हत्ता कि अगर आप कुरान उठा के पढ़ लें तो उम्महातुल मोमिनीन को अल्लाह तबारक व तआला खिताब करते हुए इरशाद फरमाता है कि जब आप किसी से गुफ्तगू करें, यानी मर्द से अगर पर्दे में रहकर गुफ्तगू करें, तो इतनी मुलायम गुफ्तगू ना करें कि किसी का दिल, खुदा ना खास्ता, दिल में कोई गलत किस्म का ख्याल आए। तो इसलिए उम्महातुल मोमिनीन बहुत ज्यादा नरमी से कोई गुफ्तगू नहीं करती थी, अगर किसी से कोई गुफ्तगू का मौका मिलता था तो एक जरा नॉर्मल और सख्त सा थोड़ा सा लहजा होता था, ताकि किसी के दिल में कोई ऐसा वैसा ख्याल ना आए। तो जब अल्लाह तबारक व ताला औरतों की आवाज के बारे में भी इतना मतलब सख्त हुक्म बयान फरमा रहा है कि इस तरह नरमी से गुफ्तगू ना करें कि किसी का दिल उस गुफ्तगू की वजह से, उस नरमी की वजह से, मुलायमत की वजह से माइल हो जाए,
तो भी इससे साबित हुआ कि औरतों के सिलसिले में जितना ज्यादा पर्दा और सितर की हिफाजत का इंतजाम किया जाए उतना ही अफजल और आवला है। लिहाजा, और फिर मैंने आपको बताया था कि मुसन्नफ़ इब्न अबी शीबा में बहुत सी रिवायात ऐसी मौजूद हैं कि सहाबियात से सिमट के सजदा करने का करना भी मनकूल है, तो इसलिए फिर ये नतीजे निकाला कि औरत को चाहिए कि वो सिमट के सजदा करे कि इसमें उसकी सितर की हिफाजत ज्यादा है, क्योंकि पर्दा और सितर की हिफाजत वगैरह ये औरत के लिए फर्ज या वाजिब के दर्जे में है, और सजदे में मर्दों की हयात पर सजदा करना ये ज्यादा से ज्यादा सुन्नत है, और यकीनन फर्ज और वाजिब का दर्जा सुन्नत के दर्जे से ज्यादा होता है। इसलिए फिर उलमाए अहनाफ ने अपनी इस दिक्कत नजरी और बारीक बीनी से नतीजा यही निकाला कि औरत को सिमट के सजदा करना चाहिए। लिहाजा बहनें जब सजदे में जाएं तो वो अपने दोनों घुटनों को पहले जमीन पर ना लगाएं, क्योंकि इससे उनके घुटनों पर एकदम जोर पड़ेगा और औरत के घुटने कमजोर होते हैं, इसमें तकलीफ का अंदेशा हो सकता है। तो आराम से बैठें, बैठने के बाद फिर दोनों हाथ यानी पहले सुरीन पर बैठ जाएं और या आराम से घुटने रख लें, फिर इसके बाद दोनों हाथ फिर अपनी नाक और फिर पेशानी रख लें और सिमट के सजदा करें कि उनके हाथ जो है वो बिल्कुल जिस्म से मिले हुए हों, पेट रानों से और राने पिंडलियों से और पिंडलियां जमीन से मिली हुई हों और ये अपने पंजे खड़े ना रखें बल्कि ये एक तरफ निकाल दे दोनों पैर, जिसको तवर्रुक कहते हैं, तो इससे ज्यादा सितर की हिफाजत होगी। और यकीनी सी बात है जब एक तरफ पांव निकाल कर वो सजदा कर रही होंगी तो फिर उंगलियों के पेट वगैरह का मामला उनके साथ नहीं हो सकता है। ऐसे मर्द हजरात के लिए हुक्म यह है कि जब वो सजदे में हों तो अपनी कलाइयां जमीन पर ना बिछाएं, लेकिन बहनें जब इस तरह सिमट कर सजदा करेंगी तो हाथ उठ नहीं सकते हैं, तो इसका मतलब है कि कलाइयां अगर बिछी भी रह गई तो इंशाल्लाह उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि औरत की सितर की हिफाजत इस सुन्नत की अदायगी से कहीं ज्यादा अफजल और औला है, और वो भी कोई इंसान इसका इंतखाब नहीं कर रहे, अल्लाह तबारक व तआला और उसके रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कसीर मकामात पर वाज़ह इशारे, सरीह इशारे इस चीज की दावत दे रहे हैं कि इस तरीके से मामला किया जाए। पहला सजदा करने के बाद फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए बैठेंगे। दो सजदों के दरमियान बैठना जलसा कहलाता है और ये कम अज कम एक बार सुबहान अल्लाह कहने की मकदार होना चाहिए। तो अल्लाहु अकबर कहते हुए सीधे बैठे, थोड़ी देर ठहरे, फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए अगले सजदे में चले जाए और इसी तरह सजदा कर लें। अब इसके बाद फिर अल्लाहु अकबर कहते हुए दूसरी रकत के लिए उठना होगा। तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा था कि पहला सजदा मुकम्मल किया, अब अल्लाहु अकबर कहते हुए अगली रकत के लिए उठना है। मर्द हजरात जो सेहतमंद जैसे हमने अर्ज किया था उनके लिए तरीका यही है कि पहले वो पेशानी उठाएं, फिर नाक, इसके बाद दोनों हाथ उठाकर उन्हें घुटनों पर रख दें और फिर घुटने उठाएं, और पंजों के बल खड़ा होना सुन्नत करीमा है। पंजों के बल यानी एड़ी वगैरह ना लगे, सिर्फ पंजों पे इंसान खड़ा हो, ये सुन्नत मुबारक है। तो पहले पेशानी उठाएं, फिर नाक उठाएं, फिर दोनों हाथ उठाकर उन्हें दोनों घुटनों पर रख दें, फिर दोनों घुटने उठाएं और पंजों के बल खड़े हो जाएं। जिसको ये आदत नहीं होती पहले पहल, वो कभी कभार आगे वो गिर जाता है, झटका खाता है, उसको परेशानी होती है, तो आहिस्ता आदत बन जाएगी। घर में जब आप नमाजें पढ़ें या सुन्नत वगैरह पढ़ें तो थोड़ा सा प्रैक्टिस करते रहें तो इंशाल्लाह पंजों पर खड़े होने की सुन्नत मुबारक का भी सवाब हासिल हो जाएगा। और ये याद रखें कि जब इंसान खड़ा होता है उसमें अल्लाह अकबर कहते हुए आप खड़े हुए और इसके बाद फिर आप अगले रकत के लिए आ जाएंगे, लेकिन अगर कोई बीमार है या खवातीन है जैसे, तो वो इतनी तरतीब तो रखें कि पहले अपनी पेशानी उठाई, फिर नाक उठाए, इसके बाद फिर वो हाथ उठा के घुटनों पे ना रखें बल्कि हाथ जमीन पे रहने दें और घुटने उठा लें और फिर हाथों के बल मतलब उठें। इसके बाद कुछ छोटे बच्चे इस तरह हाथ रख के घुटने हटा लेते हैं, उसमें यह है कि हाथों पे जरा ताकत आ जाती है, घुटने बाद वक्त कमजोर होते हैं, वजन बर्दाश्त नहीं कर रहे होते, तो इस तरीके से उठ सकते हैं। तो खुलासे कलाम यह है कि सुन्नत तरीका वही है जो पहले अर्ज किया, लेकिन अगर किसी के साथ कोई सही उज़्र है तो वो इस तरीके को थोड़ा बहुत अपने जरूरत के मुताबिक बदल सकता है, उसमें तरमीम कर सकता है, और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात बड़ी रहीम व करीम है, वो लोगों के आज़ार कबूल फरमाने वाला है। खड़े हो गए, अगली रकात पढ़ें, उसी तरतीब के साथ फिर आपने रुकू किया, फिर सजदा किया, अब इसके बाद तशहुद में बैठना है। इसका तरीका ये होता है कि जब मर्द हजरात के बारे में अर्ज कर रहा हूं कि जब वो तशहुद में बैठें तो उल्टे पैर बिछा के उल्टे पैर के ऊपर बैठ जाएं और सीधा जो पंजा है वो खड़ा रखें और इसकी तमाम उंगलियां मुड़कर काबतुल्लाह की समत हो जाएं, ये सुन्नत करीमा है।
और अपने दोनों हाथों को इस तरह रखें जैसे घुटने हैं, ये घुटने होते हैं जैसे, तो इसके किनारे के ऊपर दोनों यानी उंगलियों का सिरा है, ये बिल्कुल नीचे ना ले जाएं, बहुत ही पीछे ना रखें। मुस्तहब है कि घुटनों के किनारे पर दोनों अपने हाथ हों, उंगलियां अपनी हालत पे छोड़ दें, ना बहुत मिलाइए ना बहुत ज्यादा खोलें, और इस तरीके से आप सीधे बैठकर और कमर बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और निगाह गोद पर रखें, ये सुन्नत करीमा है। इसके बाद फिर अत्तहियात पढ़ेंगे, फिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे, फिर दुआ पढ़ेंगे और फिर सलाम फेरेंगे। तो जब तक अच्छा अब तशहुद जब पढ़ रहे होते हैं तो फिर हम उंगली उठाते हैं, तो अशहदु अल्लाह पे उंगली उठाएंगे और इल्लल्लाह पे गिराएंगे। इसके हाथ बांधने का तरीका ये होता है कि जो आखिरी की दो उंगलियां हैं इसे आप हथेली से मिला लें इस तरीके से, और ये अंगूठा और बीच की उंगली इसका एक हल्का बना लें, और फिर ये अल्लाह अकबर ये सॉरी अशहदु ला इलाहा पे उंगली उठाइए और इल्लल्लाह पे गिराएं। और मुस्तहब और सुन्नत ये है कि फौरन फिर हाथ को खोल दिया जाए, मुट्ठी बंद ना रखी जाए, बाद इस तरह उंगली करके रखते हैं बस ऐसे, तो ये मुस्तहब नहीं है। मुस्तहब है कि उंगलियां फिर किबला रूह हो जाएं, ये सुन्नत करीमा। और ये उंगली उठाना ये भी मतलब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, और आप ये फरमाते हैं कि जब ये आदमी तशहुद में शहादत के वक्त उंगली उठाता है तो ये शैतान के लिए एक नेजे की तरह है कि उसको इससे बड़ी शदीद किस्म की तकलीफ होती है। लेकिन यूं नहीं करना चाहिए, बाद उठा के यूं हिलाते रहते उंगली, ये सही नहीं है। बस आपने एक दफा उठाई अशहदु अल्ला इलाहा पे उठाएं, इल्लल्लाह पे गिराएं और हाथ को खोल दें, यही सुन्नत मुबारक है, मुस्तहब तरीका यही है। जब सलाम फेरें तो अच्छा बहनें किस तरह बैठेंगी, या कोई बेचारा माजूर है कमजोर आदमी है तो बहनें तवर्रुक करें। तवर्रुक का मतलब होता है कि अपने लेफ्ट पहलू पर टेक लगाना और दोनों पैर एक तरफ निकाल देना, तो बहनें दोनों पैर एक तरफ निकाल कर बैठे वैसे ही घुटना मोड़कर एक दोनों तो पैर एक तरफ निकालें और अपने दोनों हाथ अपने घुटनों पर रखें, और ज्यादा आगे ना करें बल्कि मिलाकर सिमट के करें, और उसी तरीके से फिर ये भी तशहुद वगैरह पढ़ें। आखिर में जब सलाम फेरना होता है तो अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह कहेंगे, और सीधी जानिब कंधे को देखना सुन्नत करीमा है, और इसी तरह उल्टी जानिब भी। जब आप जमात में नमाज पढ़ रहे हैं, अगर आप इमाम के पीछे हैं तो इमाम को भी सलाम करने की नियत कर लें, सीधे हाथ पे जो नमाजी हैं उनको भी, जो जिन्नात हैं फरिश्ते हैं जो हमें नजर नहीं आ रहे उनको भी सलाम करने की नियत कर लें, इसी तरह उल्टी तरफ भी की जाती है। अब सुन्नत यह है कि अपने सीधे कंधे पे निगाह हो, सलाम फेरते हुए सीधे कंधे पे निगाह हो। बाद हमारे भाई पूरी सफ को देखते हैं, आगे निकल जाएंगे, इधर को देखेंगे इधर को देखेंगे, तो इतने आगे निकलने की हाजत नहीं है, और तो सुन्नत के मुताबिक बस अपने कंधों को देखें, सुन्नत इंशाल्लाह अदा हो जाएगी।